हो क्या तुम? क्या हो गया यार? बच्चे की तरफ बच्चा वहाँ बैठा है। तो बच्चे की तरफ कर रहा, किधर करूँ? निकल गया। आते पीते शर्म नहीं आ रही है? अरे शर्म किस बात की यार? मालूम नहीं क्या? जी। बाथरूम जाना पड़ेगा ना, बहुत सी कर रही है यार। क्या लग रही है? कैसे? और खाए जा रहे हो नीचे से? अरे हाय, मैं जाऊंगी यहाँ से उठ के। बचा रहा हूँ। पेट खराब हो रहा है यार, तो तुमने क्या खा लिया यार? पकौड़े खा लिए तो ऑफिस में। यहाँ भी तो खाए जा रहे हो। यहाँ पे चाय पिला रही है। जाओ जाओ बाथरूम में जाओ। क्या हो गया? मैं बताया था ना पेट खराब हो रहा है मेरा। क्या हुआ? निकल गई। Oh my God. इधर आओ। जा तो फिर। करना है,